NANI?एक बार धोखा खा चुका हूँ, दोबारा नहीं खाऊंगा। पहचाना मुझे? रोम रोम भाइयों। इन साउंड इफ़ेक्ट्स को डाउनलोड करने के लिए गूगल पर आ जाइए, माई इंस्टेंट सर्च करिए और इस वेबसाइट पर आ जाइए। और यहाँ पर मिल जाएंगे आपको सारे साउंड इफ़ेक्ट बिल्कुल फ्री में। यहाँ पर कुछ भी सर्च करो, जैसे मैंने वाव सर्च किया तो देखो ये आ गया वाव वाला। अब आपको इसे डाउनलोड करना है तो सिंपल कुछ नहीं करना है, इस पर इसका नाम लिखा है वहाँ पे क्लिक करके और डाउनलोड कर सकते हो कुछ भी। यहाँ से आप कुछ भी साउंड इफ़ेक्ट, बहुत सारे जो भी साउंड इफ़ेक्ट है वो यहाँ पर मिल जाएंगे। आज के वीडियो में इतना ही। राम राम, बाय बाय।